इधर हो जा। ये मेरे ग्रुप के दोस्त आ गए थे। इस वक्त मैं मौजूद हूँ ये 5 एलियन के साथ जो कि अभी मुझे मिले ऊपर पहाड़ियों में। जो कि सबसे बड़ा एलियन हमारा तारुफ कर रहा है। वकील से हंस रहा है। ये मैं हूँ, ये मेरे दोस्त है और बर्फबारी हो रही है।